कफ सिरप को बैन किया है, उसमें टॉक्सिन पाए जाने के बाद मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, क्या लगता है बिहार में भी कफ सिरप को इस तरीके से बैन करना चाहिए? देखिए, जहाँ भी इस तरह के इस तरह की जानकारियां मिलने के बाद तो निसंदेह राज्य सरकार कार्रवाई करेगी, लेकिन अभी तक बिहार में ऐसी कोई सूचना नहीं है। जिन राज्यों में ये प्रतिबंधित किया गया है वहाँ भी जो प्रारंभिक जो जांच आई, रिपोर्ट आई है, उसमें जिन तत्वों की वजह से ये खतरनाक रोग हो सकता है उसकी पुष्टि नहीं हुई है। फिर भी एहतियातन वहाँ पर इसे प्रतिबंधित किया गया है। लेकिन अगर बिहार में ऐसी कोई जानकारी आए तो फिर उसके बाद उस पर बातचीत होगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है